द ऑल न्यू बलिनो आपके आगे खड़ी है सरप्राइज, जो कि हमने दिखाया। ये व्लॉग 2 है, उसमें सरप्राइज आ गया है। देखो आगे का इंटीरियर, ये रही सीट वीट कवर, ये है गाड़ी, कुछ ये है। अंधेरा आ गया था। ये रही इसकी चाबी, ये देखो, ये रही एक ऐसी है ये चाबी। तो ये गाड़ी का बूट स्पेस दिखाते हैं। चलो आज आपको बूट स्पेस भी दिखाएंगे। और चाबी रख लेते हैं। और गाड़ी देखिए, सब साफ करने आए थे ऑल न्यू बलिनो को। मेरे सीट कवर अब इसे बंद कर देते हैं, जला रखा हमने। तब बाहर निकलते हैं ऑल न्यू बलिनो। ये देखो, ये थोड़ा काला काला दिख रहा है ना, बस। तो ये रहा इसका बूट स्पेस, देख सकते हो। ये रही गाड़ी आगे से। ये वीडियो थोड़ी शॉर्ट ही बनेगी। ये रही, इसमें लगी हुई है फॉग लैम्प भी, दिख नहीं रहा होगा आपको अच्छे से। वैसे गाड़ी को देखिए, ये देखिए अंदर से। अभी बैठ के दिखाता हूँ मैं आपको अपनी ऑल न्यू बलिनो को। ये देखिए गाड़ी, जूम बिल्कुल। और इसका मीटर देख लीजिए, मीटर ये देख लिया। और इसके अंदर डोर में ये वाली सेफ्टी फीचर दिखाने के लिए पहले हमें ऊपर की लाइट ऑन करनी पड़ेगी। जल तो गई है, लेकिन आपको दिख नहीं पा रहा होगा अच्छे से, क्योंकि अभी सुबह ही हो रहे हैं। सुबह तक टाइम है। ये देख लीजिए, इसके अंदर कंट्रोल्स मिल जाते हैं हमें, ये वाले वॉल्यूम और इसे चेंज वेंज करने के मोड वोड है। ये गाड़ी, ये देखो यहाँ पे ये आपको स्क्रीन मिल जाती है। फीचर्स, बूट स्पेस देख लो। और गाड़ी की डिक्की जी, गाड़ी की लाइट पीछे वाली, और पीछे की ऐसे। आप बताना ये कौन सा मॉडल है। देखो इतना, पूरी गाड़ी क्या लग रही है, सिल्वर कलर है वो। फीचर देखो, बंद हो गई गाड़ी इससे, तो देख सकते हैं। फिर से करके ट्राई करें गाड़ी को अनलॉक करने, लॉक करने का फीचर। गाड़ी बिना आवाज करे बंद हो गई है। और यही थी आज का व्लॉग, इतना छोटा सा कह सकते हो। इसकी लाइट देखिए, एलईडी लाइट। और इधर साइड देखो तो इधर साइड भी देख लो, एलईडी लाइट। और ये क्रोम लगा रखा है। और ये है आज की वीडियो। गाड़ी तो लॉक कर दी है, ये देखो। और इधर से भी छेड़ खानी करते हैं। अब ट्राई करते हैं।